Welcome all. This is lesson 5 of the chapter Permutations and Combinations. And here our learning goals are to understand how to find permutations of distinct objects without repetition. And then we want to learn to find values of notation NPR or use the notation NPR for various values of N and R. Okay. So let's get going. Let's solve a question first. How many three lettered words can be formed from the letters of the word disha without repetition? So we have 5 letters. Okay, and as you can see, no letter is repeated. Okay. So we want to form a three lettered words. So tell me, in how many ways the first letter can be chosen? Obviously, 5 ways. We have to choose the first letter and second letter. Second letter can be chosen in, now it is 4 ways. Why it is 4 ways? Because one letter is used, let's say I. Then you cannot use I again, so you have only 4 letters remaining. So the first letter can be anything out of the 5, okay, but the second is excluding that first letter which is used, okay, that is 4 ways. And then the third position can be filled in 3 ways, and that's why our answer is 5 × 4 × 3, which is 60. So you can form 60 words, okay, which are made up of this spelling. So if I go on writing those 60 words, okay, I think we will try to write them in alphabetical order. So first will be A, D, H, right? Then it will be A, D, I, then it will be A, D, S, right? Then it will be A, H, D. So you can go on writing. So how many such words you will be forming? So you can have total 60 different words which are three lettered and made up of this D, I, S, H and A. I hope you are able to understand what exactly, because see, answer is very simple, 60, right? 5 × 4 × 3. But what are these 60 words, right? Sometimes you must be able to think ki ye letters kaise, ye letters use karke kaise words bante ja rahe hain. Now going forward, let's understand this. The number of permutations of n distinct objects taken r at a time, where r is always less than or equal to n without repetation, is n × n − 1 × n − 2 × n − r + 1. Okay, so see, first of all, what is permutation? Permutation matlab arrangements. अरेंजमेंट्स मतलब, जैसे मैं सिंपली बताऊं कि अगर मुझे ए बी सी तीन लेटर्स के अलग अलग अरेंजमेंट्स की बात करनी है, तो दीज आर ए बी सी, ए सी बी, बी ए सी, बी सी ए, तो वो कौन से ऑर्डर में अरेंज किए गए हैं, राइट? दैट इज परम्यूटेशन. तो ऐसे नंबर ऑफ परम्यूटेशंस, नंबर ऑफ अरेंजमेंट्स कितने हो सकते हैं फॉर एन डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स. इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. एन ऑब्जेक्ट्स है और एन के एन अलग अलग है, और उनमें से r ऑब्जेक्ट्स को अरेंज करना है. ऑब्वियसली आपके पास n ऑब्जेक्ट्स है, तो उसमें से r अरेंज करना है, तो ऑब्वियसली r विल बी इक्वल टू और लेस देन n, राइट? अगर आपके पास 10 चीजें हैं, तो आप अरेंज कितने कर सकते हो? 10 कर सकते हो, या फिर 9 कर सकते हो, यानी 9 कर सकते हो, इस तरीके से. और रिपीटेशन अलाउड नहीं है, तो आपको ध्यान में रखना चाहिए कि हमारे पास n ऑब्जेक्ट्स हैं, लेकिन हमारे पास जगह कितने हैं अरेंज करने के लिए? r. ओके, तो लेट्स सी, ये फर्स्ट जगह है, ये सेकंड जगह, ये थर्ड, फोर्थ और ये आर्थ जगह है.
राइट। तो इनमें से आप वैसे कोई भी जगह पहले भर सकते हो, लेकिन हम फर्स्ट से स्टार्ट करेंगे। मुझे बताइए ये चीज़ कितने तरीके से अरेंज हो सकती है एन वेज, एंड सेकेंड चीज़ कितने तरीके से अरेंज हो सकती है एन माइनस वन। क्यों, रिपीटेशन अलाउड नहीं है ना, तो पहली चीज़ यहाँ पर चली गई तो वो यहाँ पर नहीं आएगी। अब दो चीज़ें चली गई, नेक्स्ट कितने तरीके से होगा एन माइनस टू, फिर एन माइनस थ्री, एंड इट विल कंटिन्यू। अगर आप देखते हो तो सेकंड के लिए एन माइनस वन, थर्ड के लिए एन माइनस टू, फोर्थ के लिए एन माइनस थ्री, तो आर्थ चीज तक आने तक आप कहाँ पर आओगे, एन माइनस आर माइनस वन, विच बिकम्स एन माइनस आर प्लस वन। तो नाउ यू कैन सी एन इंटू एन माइनस वन इंटू एन माइनस टू इंटू एन माइनस थ्री इंटू अप टू एन माइनस आर प्लस वन जो हमने यहाँ पे लिखा है, ये कोई नई बात नहीं है। हमने इसके पहले वाले प्रॉब्लम में जो किया वही है। जब हमको पांच चीज़ें, यानी पांच लेटर्स थे हमारे पास और तीन जगहों पर अरेंज करना था, तो हमारा आंसर आया 5 × 4 × 3। अब ये फॉर्मूला आप याद रख सकते हो राइट, बट इसे याद रखने का और भी अच्छा एक तरीका है, क्योंकि ये जो कुछ भी हमने लिखा दैट कैन बी रिटन एज, जैसे एन इंटू एन माइनस वन इंटू एन माइनस टू अप टू एन माइनस आर प्लस वन, इसका नेक्स्ट क्या रहेगा एन माइनस आर, उसका नेक्स्ट क्या रहेगा एन माइनस आर माइनस वन। तो मैं एक मल्टीप्लाई कर रहा हूँ एन माइनस आर फैक्टोरियल से। तो अब न्यूमरेटर क्या बन गया, एन फैक्टोरियल, क्योंकि एन एन माइनस वन एन माइनस टू एन माइनस आर प्लस वन था, वहां से आगे एन माइनस आर से लेकर वन तक के सब लिख लिए हैं, तो एन माइनस आर फैक्टोरियल। इस चीज को हम लोग एक सिंबॉल से रिप्रेजेंट करते हैं, एन पी आर। दिस इज नंबर ऑफ परम्यूटेशंस, पी इज फॉर परम्यूटेशंस। तो नंबर ऑफ परम्यूटेशंस ऑफ एन ऑब्जेक्ट्स, एन डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स टेकन आर एट अ टाइम। तो इसके लिए ये फॉर्मूला आप याद रख सकते हो। अब एन पी आर की वैल्यू निकालने का सबसे सिंपल तरीका ध्यान में रखो, स्टार्ट विथ एन, तो लिखते जाओ एन एन माइनस वन एन माइनस टू, कहाँ तक, आर नंबर्स राइट, आर टर्म्स। फॉर एग्जाम्पल, अब आपको फॉर्मूला तो मालूम है एन पी आर, अभी अभी फॉर्मूला हमने सीखा। ओके, तो अब आपको सपोज 7p3 की वैल्यू निकालनी है, तो लेट्स सी 7p3, मैं तो शॉर्टकट बता देता हूँ, 7 से स्टार्ट करो, 7 × 6 × 5, थ्री नंबर्स लिखो। 7 से स्टार्ट किया, थ्री नंबर्स लिख दिए, सो इट इज 210 आ गया आंसर। वैसे इसे अगर आप स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करना चाहो तो ये ऐसे हो सकता था, 7p3 इज इक्वल टू 7 फैक्टोरियल अपॉन 7 − 3 फैक्टोरियल। 7 फैक्टोरियल इज 7 × 6 × 5 × 4 फैक्टोरियल, एंड 7 − 3 फैक्टोरियल डिनोमिनेटर में 4 फैक्टोरियल, कैंसल्ड। लास्ट में आंसर तो इतना ही मिलेगा, मैंने जो बताया था वो एक शॉर्ट में आप सोचने के लिए इस तरीके से कर सकते हो। सेकंड, 10p2 की वैल्यू निकालो, तो सिंपली 10 × 9, 10, 10 से शुरुआत किया, इट इज 90। लेट्स डू द थर्ड वन, 5p5, इट्स सिंपली 5 × 4 × 3 × 2 × 1, क्योंकि 5 से शुरू किया और पांचों नंबर लिखने थे, तो इट इज नथिंग बट 5 फैक्टोरियल, विच इज 120। यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट चीज या इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टी हमें पता चल जाती है कि एन पी एन इज इक्वल टू एन फैक्टोरियल। ओके, अब थोड़ा सा वापस चलते हैं, ये प्रॉब्लम था जो हमने सॉल्व किया था कि डी आई एस एच ए से थ्री लेटर का वर्ड बनाओ। तो एक्चुअली ये क्वेश्चन सिंपली, आपके पास पांच चीजें थी लेकिन उसमें से आपको तीन अरेंज करना था, तो सिंपली आपका आंसर था 5p3, एंड दैट इज इक्वल टू 5 × 4 × 3, एंड दैट इज इक्वल टू 60। तो जो प्रॉब्लम हमने विदाउट परम्यूटेशन का सिंबल सॉल्व किया था राइट, एक्चुअली मेथड तो सेम ही है। तो अब आप प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए इस तरीके से पी में भी आंसर लिख सकते हो। नाउ लेट्स सॉल्व द प्रॉब्लम, इन हाउ मेनी वेज कैन सिक्स फ्रेंड्स स्टैंड बिसाइड ईच अदर फॉर अ ग्रुप फोटोग्राफ। अब छह दोस्त हैं और एक दूसरे के बाजू में खड़े होना चाहते हैं फॉर अ फोटोग्राफ। सपोज
ये छह जगह है जहां पर छह दोस्त खड़े होना चाहते हैं। तो सिंपली स्पीकिंग आप ऐसे सॉल्व कर सकते हो, पहली जगह पर, पहली जगह कितने तरीके से फिल अप हो सकती है, सिक्स वेज। दूसरी जगह फाइव वेज, क्योंकि एक बंदा पहली जगह पर खड़ा हो गया, फिर फाइव वेज, राइट, सिक्स इंटू फाइव इंटू फोर इंटू थ्री इंटू टू इंटू वन, दैट इज सिक्स फैक्टोरियल विच इज इक्वल टू 720। कैलकुलेशन करके देखो हमारा आंसर है। लेकिन इसे ही करने का अब दूसरा तरीका ये भी है कि छह लोग हैं और छह जगह है, सो सिक्स पीपल, राइट, आर टू बी अरेंज्ड इन सिक्स प्लेसेस एंड सिक्स बी सिक्स, दैट इज सिक्स फैक्टोरियल। इस तरीके से भी आप आंसर कर सकते थे। इंपॉर्टेंट है ये सोचना, ध्यान में रखना कि छह दोस्त हैं मतलब सिक्स डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स हैं, छह अलग अलग लोग हैं, उनमें से दो कुछ सेम नहीं है, राइट, और उनमें से कोई भी एक जन दो जगह पर नहीं खड़ा हो सकता। दैट्स वाई इट इज प्रॉब्लम जो इसी लेसन पे बिलोंग करता है। नाउ हाउ मेनी फोर डिजिट नंबर्स, आपको फोर डिजिट नंबर्स बनाने हैं, कैन बी फॉर्म यूजिंग द डिजिट्स विदाउट रिपीटेशन, रिपीटेशन नहीं करना है। तो वी हैव टू थ्री फाइव सिक्स सेवन एट नाइन। आई एम हैप्पी दैट देर इज नो जीरो, क्योंकि जीरो अगर आता तो आप डायरेक्ट नहीं लिख पाते थे, क्योंकि एक कंडीशन हो जाती थी कि 10,000 प्लेस पर जीरो नहीं चल सकता। लेकिन यहाँ पर अच्छी बात है, जीरो है ही नहीं। तो अब आपको सिंपली क्या करना है मालूम है, आपको सात चीजें दी है उसमें से चार अरेंज करना है। तो सेवन पी फोर विच इज सेवन इंटू सिक्स इंटू फाइव इंटू फोर, कैसे बताया था मैंने, सेवन पी फोर मतलब सेवन से शुरू करो और चार टर्म्स लिखो, तो सेवन सिक्स फाइव फोर, एक एक से कम करते जाना है, राइट। सो नाउ यू कैन राइट द आंसर। सो सेवन सिक्स आर 42, 42 इंटू 20, राइट, सो 840। सो 840 नंबर्स फॉर्म किए जा सकते हैं फोर डिजिट के, राइट। लेकिन अगर आप पी का फॉर्मूला नहीं यूज करना चाहते हो तो आपको आपको कैसे मालूम था ये जगह कितने तरीके से फिल अप हो सकती थी, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन, आपके पास सात नंबर्स हैं, तो फर्स्ट जगह सात तरीके से, दूसरी जगह छह तरीके से, फिर पांच तरीके से और चार तरीके से, आंसर कितना आता, 840। आप ऐसे सॉल्व करो या ऐसे सॉल्व करो, आई डोंट हैव अ प्रॉब्लम अनलेस एंड अंटिल आप इसे समझ पा रहे हो। लेकिन परम्यूटेशंस का फॉर्मूला कैसे यूज करते हैं वो भी आपको यहाँ पर सीखते जाना है। जैसे मैंने बताया था इसके पहले भी आपको मालूम होगा, अगर रिपीटेशन अलाउड रहता तो आंसर अलग रहता, वो हम बाद में देखेंगे। थैंक यू।